हेलो गुड मॉर्निंग गाइस। अभी सुबह सुबह इधर में पानी बहुत आ रहा था, जिसका लेके अभी हमको काम पे बुलाया गया कि मशीन लेके इधर आओ, यहाँ पानी बहुत ज़्यादा जम गया है, वो पानी निकालना है। उसके लिए अभी हम आए थे इधर मशीन लेने के लिए, लेकिन मेरा मशीन तो ऑलरेडी पानी में है। आप लोग को दिखाते हैं कितना पानी में। देखिए ये पूरा पानी है, वो साइड में मशीन खड़ा है मेरा। अब उधर जाने के लिए भी हमको सोचना पड़ रहा है। चारों साइड तो पानी भरा हुआ है, देखिए सब तरफ पानी है। आज सुबह से पानी आ रहा, 5 बजे भोर से। तो अभी वहाँ से मशीन निकाल के हमको लेके जाना है। किधर पे पानी जम गया है, तो रास्ता नहीं निकल पा रहा है पानी का, वो रास्ता निकालना है। तो चलिए चलते हैं मशीन पे, उसके बाद जाके फिर मशीन लेके जाएंगे उधर साइड में। क्या काम बताएगा अभी किधर से पानी निकालना है, देखते हैं। सुबह से पानी आ रहा है, जितना भी यहाँ स्टाफ है सब अपना अपना छुट्टी पे घर गया हुआ है। क्या करेंगे भाई, हम लोग का घर बहुत दूर है, जान तो साला ये दुख का खत्म नहीं होता बे। नहीं सकते। जो लोकल है यहाँ का वो लोग चला गया 3 दिन 4 दिन अभी घर पर रह के, उसके बाद आएगा तब जाके यहाँ काम स्टार्ट होगा। अगर पानी इसी तरह आते रहा तो काम तो चलेगा नहीं। रूम पे बैठना है, बोर होना है। क्या बोला तूने? देखिए अभी ये साइड से जा रहे हैं मशीन लेने के लिए, क्योंकि उधर से जा नहीं सकते थे, बहुत पानी था। आधा आधा घुटना तक का पानी था वहाँ पे। अभी इधर से हम आए हैं, लेकिन यहाँ से भी पानी है ही है। थोड़ा बहुत पानी में घुस के ही हमको जाना होगा मशीन लेने के लिए। पूजा हुआ था, पूजा होने के बाद यहाँ पे मशीन खड़ा कर दिए थे। अब हमको अपना पहले उठा लेना होगा, तो पूरा भीग जाएगा। अब इसके बाद चलते हैं। ये है मेरा टाटा अटैची मशीन। इधर तो लग रहा है ऐसा है कि दूर से देखे आदमी तो लगेगा कि नदी में है। देखिए इतना इतना चैन डूबा हुआ है। तो फाइनली पहुंच गया हम मशीन में। अब यहाँ से मशीन को लेके चलते हैं। पानी बहुत आ रहा है गाइस, मौसम पूरा ठंडा हो चुका है। ये मशीन का चाबी ऑन कर लिया है, मशीन स्टार्ट करते हैं, लेके चलते हैं। अब उधर जाने के बाद दिखाते हैं क्या काम है। चलिए, यही वाला काम था यहाँ पे जो बोल रहा था करने के लिए। ये इतना बड़ा इधर का नाली कटिंग करना था, ये पूरा यहाँ से वहाँ तक का। देखिए ये पूरा वहाँ तक का, इसके अंदर में मशीन घुसा कर ये पूरा कटिंग की है। वहाँ से यहाँ तक कटिंग करने के बाद ये पूरा साइड में ईंटा ला के बिछाया है। नाली बनेगा, पाइप डालेगा, और फिर ये साइड का नाली कटिंग किए थे। तो इधर में अभी देखिए ईंटा बिछा रहा है, इधर का काम चालू है। फिर वो सामने में एक पाइप निकालने का काम था। तो यही काम था, हो गया कंप्लीट। तो अब फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जो भी लास्ट तक बने हुए हैं चैनल में, वो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकन को दबाएं। तो फिर मिलते हैं न्यू वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।